Let's celebrate. One more thing, I did not belong from last few days because my exams are going on. Let's celebrate. Look friends, I'm wearing orange top. Mama is wearing white kurta and Papa is wearing green shirt. It is tri-color combination. Titu, Sweetie, Vinni, Titu, Sweetie, Vinni, दो बिस्किट दो इनको। बिस्किट खाना है? One more biscuit. बिस्किट खा लो, भूख नहीं लगी है। मैंने भूख नहीं लगी है। ट्वीटी भूख नहीं लगी, ट्वीटी। वीनू भूख नहीं लगी है। स्वीटी मैं सोच रही हूँ कि इंडिपेंडेंस है आज, तो मैं अपनी प्यारी चिड़िया को उड़ा दूँ। हाँ उड़ा दो। चलो उड़ाते। उड़ाना है आपको? हाँ ठीक है। इसको उठाते हैं। ये बच्चों आ गया। This is birds. उड़ो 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 रानी, उड़ो चिड़िया रानी, उड़ो उड़ो चिड़िया रानी। ये भी उड़ो। तो छोटी सी प्यारी सी टच, अब उसको उठा सकती हो। कैसे उड़ गई। आज बहुत अच्छा इंडिपेंडेंस हुआ, मैं खुश हो गई। बर्ड्स उड़ गई। ये इसमें ये आप भी हमारे जैसा इंडिपेंडेंस मनाइए और खुशियाँ फैलाइए। ये हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। आगे नहीं घूम रहे। तो आई वो कैमरा देखो, कैमरा देखो, आपको मालूम पड़ेगा। जहाँ पे आप दिखो उस हिसाब से घूमना है।